हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगा कि एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट को कैसे चेंज किया जाता है, बदला जाता है। इसके लिए हमें सबसे पहले सोल्डिंग पेस्ट लगाना पड़ेगा। सोल्डिंग पेस्ट लगाने के बाद हम इसको चेंज करेंगे, इस यूएसबी पोर्ट को। मैं आपको इसमें बताऊंगा कि सबसे सरल तरीके से कैसे इस यूएसबी पोर्ट को हम चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा अंत तक देखें, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों, माइक्रो यूएसबी पोर्ट को चेंज करने का ये सरल तरीका अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। दोस्तों, इसमें कुछ बात बताई है मैंने, तो उसको फॉलो करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
देखिए दोस्तों, अभी ये जो सोल्डिंग करी है मैंने अभी, ये देखिए इस चीज़ को कैसे हटाया जाएगा ये मैं अभी आपको बताता हूँ इस वीडियो में। ये देखिए जैसे ये सोल्डिंग आपस में ये देखिए दोस्तों, ये सोल्डिंग आपस में चिपक चुकी है। ये सोल्डिंग आपस में चिपक चुकी है दोस्तों, ये देखिए। तो अब इसको इजी तरीके से कैसे हटाया जाए, देखिए नहीं निकल रही है ये सोल्डिंग। अब हम थोड़ा सा ये सोल्डिंग पेस्ट लेंगे और इस पे लगा देंगे। ये लगा दिया हमने इस पे सोल्डिंग पेस्ट। ये भी एक सॉल्यूशन है दोस्तों। अगर किसी की सोल्डिंग नहीं हट रही है तो ज़रूरी नहीं है कि डी सोल्डिंग वायर की ही ज़रूरत पड़े, हम ऐसे भी इसको हटा सकते हैं। ये देखिए, अब देखना दोस्तों, सब आपस में अलग अलग हो जाएगी। ये देखिए दोस्तों, तो सारी ये सोल्डिंग अलग अलग हो चुकी है अपनी। ये देखिए, अब बीच में सोल्डिंग नहीं दिखाई दे रही है बिल्कुल भी। इस तरीके से हम जो सोल्डिंग चिपक जाती है उसको हटा सकते हैं इजी तरीके से।